दोस्तों नमस्कार। गुरु कृपा आयुर्वेद आश्रम रोपड़ और वैद बाबा चैनल पे सभी दोस्तों का स्वागत है। आज एक प्रॉब्लम के बारे में आपसे बात करनी है। पिछले 4 महीने से हर शहर में, हर गांव में, हर गली में किसी न किसी व्यक्ति को डेंगू हुआ। कुछ लोग तो डेंगू की वजह से शरीर छोड़ गए और कुछ लोग जो डॉक्टरों ने बचा लिए, कुछ और लोगों ने बचा लिए, कुछ किस्मत से बच गए। उनके शरीर में क्या प्रॉब्लम हो रही है? उनकी खांसी नहीं हट रही, उनके शरीर में दर्द होता है, वो थकावट महसूस करते हैं, उनका शरीर टूटा टूटा रहता है, वो बार बार थोड़ा काम करते हैं, थक जाते हैं, उनको श्वास चढ़ता है, घुटने दर्द करते हैं, कमर दर्द करती है। इसका इलाज, अगर आप दर्द निवारक गोलियां खाते रहोगे तो आपको परेशानी रहेगी। मैंने बहुत साल पहले भी ऐसा ये प्रोडक्ट हमने बनाया था, लोगों को दिया था, रिजल्ट निकला। जिन लोगों को खांसी होती है ना डेंगू के बाद, वो सूखी होती है। बलगमी खांसी कम लोगों को होती है, ज़्यादातर लोगों को सूखी खांसी होती है। तो करना क्या है आपने? इसका मैं इलाज बता रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हैं। बहुत सारे लोग मेरे से दवाई नहीं लेने आ सकते। बहुत सस्ता सा, सरल सा, आसान सा तरीका है। आपने एक बार यूज करना है। करना क्या है? नंबर 1 दोस्तों, सबसे पहले आपने काली मिर्च का पाउडर लेना है, या काली मिर्च खुद लेनी है, उसको धो लेना है, उसका पाउडर बना लेना है, जिसको पीपल बोलते हैं, मग बोलते हैं। उसका भी धोकर सभी चीज़ों को 2 बार 3 बार 4 बार गुनगुने पानी में धोना जरूर है आपने। उसके बाद खाना है, उसके बाद पाउडर करना है। नंबर 3 पे सौंठ। सौंठ देसी लेनी है, चाइना वाली नहीं लेनी, जिसमें रेशा हो। ये हो गया आपका काली मिर्च, सौंठ और पीपल, जिसको हम लोग मग भी बोलते हैं। हो सके तो मग छोटी लेना, अगर ना मिले तो बड़ी भी ले लेना। ये 3 प्रोडक्ट हो गए। मान लो आपने 10-10 ग्राम ये तीनों लिए, आपके पास हो गया 30 ग्राम। तो आपने एक चीज और लेनी है, 100 उठ वाली लोह वसन। इसको 5 दिन घुटाई करनी है, कम से कम रोजाना 1 घंटा। जब ये 5 दिन 1-1 घंटा घुटाई हो जाए तो आपने उसकी ऐसे चुटकी लेनी है, 1 चुटकी या 2 चुटकी, उसको मुंह में रख लेना है, उसको चूसना है और उसके बाद दूध पी लेना है। जो आपके गल में घरघराहट हो रही है, कुछ लोगों के बलगम जमी रहती है, कुछ लोगों को बार बार खांसी आती है, वो खांसते खांसते आंखों में पानी आता है, सिर में चक्कर आती है, इसमें आपको रिलीफ मिलेगी। बलगमी खांसी में रिलीफ मिलेगी। शरीर में जो थकावट है, घुटने दर्द करते हैं, कमर दर्द करती है, उसमें आपको लाभ मिलेगा। अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है, उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, ये नुस्खा अपना पर्सनल नुस्खा है। इसको बताने का कारण सिर्फ इतना है कि ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों को हो रही है, और इतने लोगों को हो रही है, अगर गिनती की जाए, हर मोहल्ले में सैकड़े लोग हैं।